मिमी के किचन में आप सबको कहते हैं वेलकम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए जो रेमेडी लेके हाजिर हुई हूँ, बहुत ही आसान है और बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। एक बार आप बना लें, पूरी सलाना आराम से आप इसको इस्तेमाल करें। और ये जो है जुकाम, खांसी, इसके लिए बेहतरीन चीज़ है। गले में जो सोजिश हो जाती है, सीने की जकड़न होती है, गले में दर्द होता है, तमाम चीज़ें जो है आपको सुकून पहुँचाएगा नुस्खा। और उसके लिए हमने जनाब यहाँ पे लिया है आधा पाव अदरक। आधा पाव अदरक जो है आपने ले लेना है और इसको इस तरह से नाइफ के साथ लगा के आपने रोस्ट कर लेना है चूल्हे पे। फ्लेम आपने मुनासिब रखना है, इसको जलाना नहीं है बल्कि हमने इसको सिर्फ रोस्ट करना है। और गले की जो सोजिश है, गले की जकड़न है, सॉरी सीने की जकड़न है, उसमें बेहतरीन है। बच्चों और बड़ों दोनों ये नुस्खा जो आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। रोस्ट करने के बाद हमने इसका छिलका उतार लिया और छिलका उतार के इसके इस तरह से छोटे छोटे से टुकड़े काट लिए। टुकड़े काट के जनाब हम तैयार कर लेंगे पेस्ट। और ये मिक्सी जार में डाल मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। और पेस्ट बनाने के बाद इसको हमने शामिल कर दिया है पैन। फ्लेम को हमने जो लो ही रखना है और उसमें हम शामिल करें इस गुड़ है मेरे पास। और जितना हमने लिया है उतना गुड़ है, हम वजन दोनों चीजें हैं। और गुड़ के भी बहुत सारे फायदे हैं। ये ना सिर्फ जिस्म में खून बनाता है बल्कि जिस्म को गर्म करता है, जिस्म में गर्माहट है पैदा करता है। तो दोनों चीजों को हम ले लेंगे एक पैन में और उस तक इसको पकाएंगे जब तक कि गुड़ जो है ये हम मेल्ट नहीं हो जाता। यकीन करें बेहतरीन चीज है ये। और गले के दर्द के तो अक्सीर का दर्जा है इसका। और इससे बेहतरीन जो चीज है, इससे बेहतरीन नुस्खा आपको नहीं मिल सकता है पूरी यूट्यूब। तो इस तरह से हम गुड़ को मेल्ट होने तक इसको पकाएंगे। इसमें दो और चीजें हम शामिल करेंगे और उनमें जनाब हमारे पास है, एक तो काली मिर्च हमारी, उसका पाउडर हमने ले लेना है। और फ्रेश मतलब साबुत आप काली मिर्चें लें और इनको उसी वक्त पीस के जो है उसका पाउडर आप शामिल कर लें अदरक और गुड़ के साथ। और काली मिर्च जो है खांसी के लिए बेहतरीन चीज है। और उसके अलावा भी जो है वगैरह में भी एक अच्छी चीज जो है कि मतलब इसको खाने से जो है ठंड वगैरह लगी हो तो उसमें सुकून जाता है, गले को सुकून जाती है। उसके साथ हमने अजवाइन शामिल की है। और अजवाइन और काली मिर्च जो है मैंने एक टीस्पून जो है ये दोनों चीजें लेनी है। और इन दोनों चीजों के साथ ये तमाम चीजें जो है इनको हम पका लेंगे। और उस हमें हमने इसको पकाना है जब तक ये इस तरह से गाढ़ा नहीं हो जाता। जब ये गाढ़ा हो जाए कि ये जो आपका मेज़ा है ये पैन को छोड़ दे, उस वक्त तक हमने इसको पकाना है क्योंकि बाद में हमने इसकी तैयारी है। जैसे गोलियां गोलियां आप कह सकते हैं, आप टॉफियां कह सकते हैं, तो वो उसकी तैयार करेंगे। लेकिन अब मेज़े को हमने सही से पकाना है, इसको गाढ़ा कर लेना है। और गाढ़ा करने के बाद जो है हम इसको देन निकाल लेंगे किसी बर्तन। तो ये सारी चीजें जो बेहतरीन सर्दी के लिए गुड़ है और इसमें जो है अदरक है, अजवाइन है, काली मिर्च है। सिर्फ ये खांसी जुकाम फ्लू में सुकून पहुंचाता है बल्कि जनाब ये जोड़ों के दर्द के लिए भी बेहतरीन है क्योंकि जो सारी चीजें हमने इसमें इस्तेमाल की है वो सारी की सारी गर्म है। तो इस अमेज़े को आपने डाल लेना है किसी प्लेट, इसको ठंडा कर लेना है। लेकिन आपने बहुत ठंडा है क्योंकि इस गोलियां हमने बनानी है। अगर बहुत ज्यादा ठंडा हो जाएगा तो इसकी गोलियां नहीं बनाई जा सकती। तो हल्का हल्का गर्मी होगा तो इसकी गोलियां तैयार कर लेनी है रूम टेम्परेचर। इसको जो है हमने ठंडा करना है। और ये नुस्खा मैं अगेन बता दूं कि बच्चों और बड़ों दोनों को इस्तेमाल करवा सकते हैं। लेकिन 5 साल से ऊपर उम्र के बच्चों को आप इसको इस्तेमाल कर क्योंकि जो है ज्यादा छोटे बच्चों के लिए ये इतना बेहतरीन नहीं है। 5 साल से बड़ी उम्र के बच्चों के लिए ये एक चीज है। तो जो आपके बच्चे जो है 5 साल की उम्र के हैं उस उनको आप जो है चौथाई जो है गोली दे सकते हैं या टॉफी दे सकते हैं इसकी, या आधी दे सकते हैं। और जो 10 से 15 साल के बच्चे हैं उनको आप एक दे सकते हैं और खुद अपने लिए जो है एक सुबह खा लें और एक शाम को खा लें। तो सुबह उठ के आप ले लें और शाम को ले लें तो ये जो है आपके नज़ला जुकाम खांसी की जलन फ्लू, गले में खराश और गले में दर्द, गले में सोजश, इन तमाम चीज़ों को
हैसियत रखता है, किसी का दर्जा रखता है। तो आपने हम ज़रूर अपना फीडबैक शेयर करना है कि आपको हमारा ये कैसा लगा। और अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो, इस तरह से जनाब हमने टाफियाँ इसकी तैयार करनी है, इसकी बना लेनी है। और अगर आपको जो है हमारा ये नुस्खा, हमारा जो टोटका जो है ये पसंद आए, तो आपने हमें फीडबैक भी देना है और अपनी राय ज़रूर देनी है। कमेंट कर दिया करें, उससे हौसला अफजाई होती है। वीडियो को लाइक कर दिया करें, वीडियो को शेयर कर दिया करें। और जनाब इसके साथ ही आपसे हम इजाज़त चाहते हैं। अपनी दुआओं में रखिए और अपना अपनी फैमिली का खास ख्याल रखिएगा। और चलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह पाक आपका हमारा हामी नासिर हो। फी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।